दोस्तों अगर आपको ड्राई कफ है यानी सूखी खांसी है तो ये इन्फॉर्मेशन को स्किप मत करना। खांसी के वक्त चेस्ट पेन होना यानी छाती में दर्द होना ये काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है। लेकिन अगर आपको आपकी खांसी के साथ आपके बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में पेन हो रहा है, यानी जब आप खांसते हो तब आपके पैरों में दर्द हो रहा है या आपके कानों में दर्द हो रहा है या आपके सिर में दर्द हो रहा है, और आपकी जो खांसी है वो काफ़ी एक्सप्लोजिव है यानी विस्फोटक है, आप जब खांसते हो तब आपकी खांसी की आवाज़ काफ़ी ज़ोर से आती है, तो ऐसे कंडीशन में आपको एक होम्योपैथिक मेडिसिन सजेस्ट करता हूँ, आप वो लीजिए। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो सब्सक्राइब के बटन को दबाइए। दोस्तों वो मेडिसिन का नाम है कैप्सिकम 200 पोटेंसी में। इसकी आपको 5-5 गोली दिन में 2 बार लेना है या 2-2 बूंद दिन में 2 बार लेना है। एक हफ्ते में ही आपकी खांसी कम हो जाएंगी। थैंक यू।